अच्छा। तो मरने से पहले ना मैं एक पूरा स्क्वाड को मारना चाहती हूँ। लेकिन यार यहाँ पे तो स्क्वाड है ही नहीं, अब कैसे? अरे भैया तुम लोग भी तो 4 हो। Oh, no. तुम ना थोड़ी देर के लिए एक स्क्वाड बन जाओ प्लीज भैया, मेरी आखिरी इच्छा पूरी हो जाएगी। हाँ ठीक है, मारो हमें। चल ले तेरी बहन की, चल ले तेरी बुआ का, चल ले